मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बता रहा हूं कि माँ बाप जब अपने बच्चों को पेपर और पेन देते हैं, छोटे से बच्चे को जो पेन पकड़ना भी नहीं जानता है, लेकिन वो रेखाएं खींचता है पेपर पर उल्टी सीधी, उटपटांग चीजें कुछ भी वो करता है, माँ बाप आकर उसे मारते पीटते नहीं है कि तुमने ये क्या किया, तुमने अच्छे से वर्ड्स लिखने थे, शब्द लिखने थे। बच्चा नहीं जानता है शब्दों को, लेकिन माँ बाप उसके हाथों में पेपर और पेन देते हैं ताकि ये शुरुआत तो बच्चे की जिंदगी में हो सके। तो हमने कहीं पे ना कहीं पे जीरो से शुरुआत करनी है। वो बच्चे की भी जीरो से शुरुआत हो रही, पर शुरुआत तो हो रही है। मायने ये नहीं रखता है कि वो बच्चे ने क्या किया, मायने ये रखता है कि शुरुआत हुई है। माँ बाप उस बच्चे के हाथों में पेपर और पेन देते हैं, उसे पता नहीं है कि ये पेन है, उसे ये पता नहीं कि ये पेपर है, बस उसमें वो रेखाएं खींचता, वो उल्टा सीधा करता है, उसे खुद नहीं पता, लेकिन शुरुआत हो चुकी है। और वो रेखाएं खींचते उल्टा सीधा कुछ कुछ उसमें उठपटांग करते हुए कब वो बच्चा प्रॉपर वर्ड्स को लिखना शुरू कर देता है ये पता नहीं चलता, क्योंकि ट्रेनिंग तब से शुरू हो गई थी। ऐसे ही आप पवित्र आत्मा के बारे में अनजान हैं, लेकिन शुरुआत तो करिए। शुरुआत पे आपको बिल्कुल अटपटा सा लगेगा, कुछ भी सही नहीं लगेगा। आप बोलिए, पवित्र आत्मा मुझे आपकी हेल्प की जरूरत है, ये जबान से बोलिए, क्योंकि वो एक व्यक्ति है और वो आपकी सुन रहा है। आप उसकी नहीं सुन पाएंगे क्योंकि अभी तक आप आत्मा में इस कदर ट्यून्ड नहीं है, क्योंकि संसारिकता कूट कूट के भरी है। इसलिए उसके लिए आपको फाइन ट्यून्ड होना पड़ेगा। जैसे पुराने समय में रेडियो होते थे और बहुत सारे चीखने चिल्लाने किया और अदर अदर चैनल्स पीछे से लग जाते थे। कोई चाइनीज आ रहा है, कोई किसी और लैंग्वेज का आ रहा है, कुछ कुछ किसी में न्यूज आ रही, किसी में स्पोर्ट्स का कुछ आ रहा है। 3 4 5 6 चैनल एक साथ आवाजें आती थी और आप उसमें से एक सही चैनल को, सही जगह पे चैनल को ट्यून करके वो प्रॉपर सही आवाज सुनना चाहते थे। और जब वो सुनना चाहते थे तब आप उसे फाइन ट्यून करना चाह रहे थे। जब आप उसे फाइन ट्यून करते हैं तब आप वो वही आवाज सुन पाते हैं जो उस रेडियो पर आप सुनना चाहते हैं। बाकी आवाजों को आप फाइन ट्यून करके बंद कर देते हैं। हमने अपने आप को फाइन ट्यून करना है, प्रैक्टिस करनी, ताकि हमारे भीतर से उठने वाली ये 50 आवाजों का शोर है वो थमे और हम सही सही प्रॉपर आवाज को सुन पाए परमेश्वर की। और वो शुरुआती पल पे नहीं होगा। आपको फाइन ट्यून करने में कितना समय लगेगा, पर आपको खुशी इस बात की होनी चाहिए कि आपको कुछ समझ में नहीं आता, पर शुरुआत तो आपने कर दी है। शुरुआत करिए। आप ये सोचते ना कि खाली दिमाग शैतान का है, फलाना है और ये है, कुछ नहीं हो रहा, जिंदगी कुछ नहीं है। आपकी जिंदगी में काम करने के लिए इतना कुछ है, इतना कुछ है कि आपके पास फुर्सत नहीं होगी कि आपकी सुबह से शाम कब हुई। लेकिन अगर आप परमेश्वर के आत्मा और प्रभु के साथ ही नहीं है, वो करना ही नहीं चाहते हैं जो परमेश्वर करवाना चाहता है, तो आप हमेशा कंफ्यूजन वाली लाइफ को जिएंगे। मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोग मेरी बात को समझ पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं। कोशिश कर रहा हूं मैं, कोशिश कर रहा हूं मैं। आप छोटे बच्चे के समान अपने आप को समझ लीजिए। पेपर पेन पकड़ना तो सीखिए, पेपर पर पेन को पकड़कर कुछ कुछ तो करना सीखिए। शुरुआत तो करिए। और शुरुआत क्या है? हे पवित्र आत्मा, मेरे जीवन में प्रवेश करें, मैं अपने जीवन पर आपको अधिकार देता हूं। हे पवित्र आत्मा, मेरी सहायता करें, प्रार्थना करने में मेरी सहायता करें। कि मैं कैसे प्रार्थना करूं मुझे नहीं पता, पर हे पवित्र आत्मा मेरी मदद करें, मेरी सहायता करें प्रार्थना करने में। और कुछ पल के लिए खामोश हो जाइए, कुछ क्षणों के लिए खामोश हो जाइए। और उसके बाद आप धीमे धीमे से, ऐसा नहीं कि बकर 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 करना शुरू कर दीजिए, धीरे धीरे प्रभु की महिमा, उसका धन्यवाद, थैंक यू जीसस, ऐसा कहना शुरू करिए। रुक रुक के, रुक रुक के। कब हॉली स्पिरिट इन्वॉल्व होकर आपके दिल को उस प्रार्थना की ओर को ऐसे मोड़ देगा, आपको अचानक होगा कि अरे ये प्रार्थना ऐसे कैसे हो गई, आज तक तो मेरी प्रार्थना ऐसी नहीं हुई, अब मुझे मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं कुछ अच्छी प्रार्थना कर रहा हूं। आपको खुद फील होने लगेगा। तब इसका मतलब ये है कि हॉली स्पिरिट से जब आपने हेल्प मांगी थी तो पवित्र आत्मा आपकी प्रार्थना के बीच पर आपको मदद करने के लिए आ गया है। यहां से शुरुआत होगी हॉली स्पिरिट को समझने की, हॉली स्पिरिट को समझने की। अब दूसरा पॉइंट बताता हूं। कोई बात आपके समझ में नहीं आ रही है, बाइबल से कोई चीज आपके समझ में नहीं आ रही है, पवित्र आत्मा से मदद मांगिए, मदद मांगिए। और उस पैरा को पढ़िए, 1 बार 2 बार 3 बार, फिर रुकिए, पवित्र आत्मा से मदद मांगिए, फिर रुकिए। हो सकता है आपको पूरा हफ्ता भी लग जाए, 10 दिन भी लग जाए, या कुछ घंटे लग जाए,
कुछ दिन हो जाएं, मदद मांगिए, ठहरिए, उससे बाइबल को उससे आगे मत पढ़िए, जो आपके समझ में नहीं आ रहा है उसी पर रुकिए, उसी में ठहरिए और उससे आगे फिर आपने कंटिन्यू करना है। तो धीरे धीरे क्या होगा, आपको अचानक, चाहे वो 1 हफ्ता लगे 10 दिन लगे, आपको वो थोड़ा थोड़ा सा समझ में आने लगेगा। तो यानी कि आप फाइन ट्यून्ड हो रहे हैं, पवित्र आत्मा की सुनने लग रहे हैं। ये जो आपको समझा रहा है आपके दिल और जहन पर, वो पवित्र आत्मा ही आपको समझा रहा है। जब आप कहते हैं कि हे पवित्र आत्मा मुझसे बातचीत करें कि मुझे इस मार्ग में चलना चाहिए या उस मार्ग में चलना चाहिए, मुझे ये डिसीजन लेना चाहिए या वो डिसीजन चाहिए लेना चाहिए, वो होली स्पिरिट मेरी हेल्प करें। ठहर जाइए। अब ठहरना कुछ मिनटों के लिए नहीं है, क्योंकि हम इतने उतावली बाज हैं, हम में इतनी उतावली रहती है कि हमें नहीं पता, हम बहुत ज्यादा हमारे भीतर धैर्य नहीं है। अब धीरज ही नहीं रखेंगे तो हम कभी भी ना परमेश्वर के साथ और ना ही होली स्पिरिट के साथ हम चल पाएंगे। ठहरिए। जो आपने डायरेक्शन मांगा है, जो मदद मांगी है, जो सवाल पूछा है, उसके लिए 1 दिन रुकिए, 2 दिन भी रुक सकते हैं और सवाल को रिपीट करिए, जानने की कोशिश करिए। मैं दिन बता रहा हूं आपको, इसलिए कह रहा हूं ताकि आपके भीतर पेशेंस आए, आप ठहर सकें। कुछ घंटों के बाद भी जवाब आ सकता है, कुछ मिनटों के बाद भी जवाब आ सकता है, कुछ दिनों के बाद भी, कुछ ना कुछ परिस्थितियों के द्वारा परमेश्वर आपको, यीशु मसीह आपके और होली स्पिरिट आपके दिल और जहन पर आपको वो जवाब दे देगा। ये होते हैं आंसर। होली स्पिरिट समझ लीजिए यहां से आपसे बात करना शुरू कर रहा है, आप समझना शुरू कर रहे हैं, तब आप सही और गलत को समझेंगे। फिर झूठे मसीह, झूठे प्रचारक और ये दिखावा करने वाले लोगों से आप अलग होने लगेंगे। धीरे धीरे आपकी जिंदगी में काम होने लगेगा। आपकी शकल सूरत कैसी ही क्यों ना हो, आप पढ़े लिखे कैसे ही क्यों ना हो, आपका घर कितना ही छोटा क्यों ना हो, आप ये दुनिया में जो चीजें मायने रखती हैं, शकल सूरत, कपड़े, घर, आपकी एजुकेशन, आपका स्टाइल, ये जो दुनिया में बहुत मायने रखते हैं, धीरे धीरे आपकी जिंदगी से अलग होने लगेंगे। होली स्पिरिट आप पे काम करने लगेगा जब आप पवित्र आत्मा से कहते हैं, हे पवित्र आत्मा मुझ में काम करें, मेरी मदद करें, मेरी सहायता करें। बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ, उसको ऑर्डर नहीं देना है, ये बात मेरी बहुत ही दिल से समझेगा। पवित्र आत्मा चलो ये काम करो, पवित्र आत्मा मेरी मदद करो, चलो पवित्र आत्मा ये बताओ, नहीं। वो परमेश्वर है, परमेश्वर का आत्मा ही परमेश्वर है। इसलिए आपने उससे निवेदन करना, उससे रिक्वेस्ट करनी है कि हे पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आप पश्चाताप करते हैं, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आपकी जुबान पर सॉरी वर्ड आता है, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आप क्षमा करते हैं, क्षमा मांगते हैं, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आप पर दया आती है, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आप प्रभु की आज्ञा मानते हैं, पवित्र आत्मा के चिन्ह जब आप परमेश्वर के राज्य में अपना योगदान देते हैं, अपना एक रोल प्ले करते हैं, ये होली स्पिरिट के चिन्ह हैं। जो सिर्फ सेल्फिश मोटिव रखते हैं कि मेरा काम हो जाए, मेरा काम बन जाए, मेरा अच्छा हो जाए, मुझे अपने तरीके से जीना है, मुझे प्रभु की आज्ञा नहीं माननी है, मुझे बिल्कुल फड़फड़ाते हुए इधर उधर भागना है, संडे के दिन अपना फेस दिखाना है, इनके साथ परमेश्वर का नहीं बल्कि शैतान का आत्मा काम करता है। क्योंकि प्रभु कहता है कि तुम अपने कामों से जाने जाओगे कि तुम मेरे हो या नहीं। तो कई संडे चर्च वाले ऐसे लोग होते हैं जो लूसीफर के लोग होते हैं। मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं, जो 6 दिन शैतान का काम करते हैं, शैतानी जिंदगी जीते हैं, अपनी मनमानी करते हैं, दारू पिएंगे, नशा करेंगे, गुटखा खाएंगे, तंबाकू खाएंगे, सिगरेट पिएंगे, गालियां देंगे और दुनिया भर के गंदे काम करेंगे, प्रार्थना वाले दिन वो धर्मी बनकर आ जाएंगे। तो इनके साथ परमेश्वर का आत्मा काम करता है, पर ये परमेश्वर के आत्मा को काम नहीं करने देंगे, ये परमेश्वर के आत्मा को अधिकार नहीं दे रहे। क्योंकि जब वो अधिकार देंगे तो उनकी जिंदगी से ये नेगेटिविटी खत्म होने लगेंगी, ये किनारे होने लगेंगी, वो रियलाइज करने लगेंगे, वो भीतर से तड़पने लगेंगे कि ये आदतें, ये गाली देना, ये नशा करना, ये बुराई करना, ये घमंड करना, ये लोभ लालच करना, ये गलत चीजों का आदी होना, गलत चीजें खाना, गलत चीजों का एडिक्ट होना, ये मुझे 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 बहुत बेचैन करता। आपको कभी भी अच्छा फील नहीं होगा, कभी भी अच्छा फील नहीं होगा। अगर आपके साथ ऐसा चल रहा है तो समझ लीजिए कि आप खुद पवित्र आत्मा की ओर को बढ़ रहे हैं और पवित्र आत्मा आपकी ओर को बढ़ रहा है। तो आप अगर कंटिन्यू इसे करेंगे तो आप देखेंगे कुछ समय के बाद मिरेकल। मैं तंबाकू खाता था क्लास 9th में, गुटखा खाता था, ये जो मसाला जो भी होता है वो मैं खाने लगा था।
और खूब जम के खाने लगा था। लेकिन मेरे जीवन पे प्रभु भी था। जब क्लास 6 से प्रभु मेरे जीवन में था और क्लास 9th में मेरी लाइफ में ये मोड़ आ गया अपने दोस्तों के साथ। लेकिन एक समय के बाद जब प्रभु आपसे प्यार करता है तो वो आपको ऐसे मोड़ पर लेकर आएगा, और मुझे ऐसे मोड़ पर लेकर आया जब मैं 6 सब्जेक्टों में से 5 सब्जेक्टों में फेल हुआ और एक सब्जेक्ट में पास था फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम पर, जो कहानी मैं पहले भी आप लोगों को सुना चुका हूं। वहां से मेरी जिंदगी टर्न हुई। मैंने प्रभु के सामने पश्चाताप शुरू करा कि यहां से मेरी जिंदगी बर्बादी की ओर को जानी है या अच्छाई की ओर को। हम ही तय करते हैं हमारी बर्बादी, कोई तय नहीं करता। किसी पे दोष मत लगाइए कि इसकी वजह से हुआ, उसकी वजह से नहीं। हम हैं वजह। जिस दिन हम अपनी वजह पर काम करना शुरू कर देंगे हम बेहतर हो जाएंगे, और जिस दिन जब तक हम दूसरों पर ही दोष लगाते रह जाएंगे हम हमेशा सड़े गले ही रह जाएंगे। पवित्र आत्मा चाहता है कि हम अपने आप पर कंसंट्रेट करें, और मैंने अपने आप पर कंसंट्रेट करना शुरू किया। मैंने माफी मांगी प्रभु की। मैंने पश्चाताप किया कि प्रभु इस गंदगी को मुझसे दूर कर। खुदा गवाह है, परमेश्वर आपके अंदर से वो उस एडिक्शन को ही खींच निकाल कर गंदी आग में जला देता है, गटर में डाल देता है, डस्टबिन पे डाल देता है, और प्रभु की महिमा के लिए आप प्रभु के सामने खड़े हो जाते हैं। एक नए न्यू क्रिएशन, नई सृष्टि क्यों कहा गया है? क्योंकि पुराना वो जीवन जो आप अपराधी महसूस करते थे, गलत चीजों के आदी थे, गलत गलत चीजें आपकी जिंदगी में शामिल थी, आप उससे बाहर निकल जाते हैं। अब आप पुरानी आदतों के हिस्सेदार नहीं हैं, आप नई सृष्टि हैं। प्रभु आपको गुनहगार की दृष्टि से नहीं, धर्मी की दृष्टि से देखता है। और इन सब में सबसे बड़ा पावरफुल रोल है हॉली स्पिरिट का, पवित्र आत्मा का। आपको प्रभु के साथ जोड़ना और प्रभु के साथ महिमा में उठाना, आपकी लाइफ में मिरेकल करना। अगर आपको कोई तकलीफ है, कोई बीमारी है, तो पवित्र आत्मा ही के द्वारा आपकी जिंदगी में उस तकलीफ में, उस बीमारी में परमेश्वर की सामर्थ का काम होगा, और परमेश्वर की सामर्थ जो है आपकी जिंदगी पर बदलाव लेकर आएगी। पवित्र आत्मा की सामर्थ बदलाव लेकर आएगी, और हॉली स्पिरिट आपके भीतर चीजों को बेहतर करना शुरू कर देगा। इसलिए आपको हॉली स्पिरिट के साथ की सबसे ज्यादा जरूरत है प्रिय भाइयों बहनों। चाहे वो बीमारी कह लीजिए, चाहे वो रोग कह लीजिए, चाहे वो बुद्धि कह लीजिए, चाहे वो समय कह लीजिए। कई ऐसे डिसीजंस जो अचानक आप कहीं जाने वाले होते हैं और अचानक आपका मन करता है कि मुझे नहीं जाना चाहिए, मत जाइए। उसके बाद दूसरा तीसरा ऑप्शन लेकर नहीं यार चले ही जाना चाहिए। जब आपका अंदर से कॉन्शियस कहता है कि नहीं जाना चाहिए, तो उसको दोबारा से अपने मन को तैयार मत करिए, पुश मत करिए, क्योंकि वो पहली आवाज परमेश्वर की आवाज थी, पवित्र आत्मा की आवाज थी। जब आप जाते हैं तो पछताते हैं, और कई बार आपने ऐसा देखा होगा। कई बार आप उस दिन के लिए तैयार नहीं होते, लेकिन फिर भी अपने आप को धकेलते हैं और वो काम करने के लिए निकल जाते हैं, और खाली हाथ वापस आते हैं, क्योंकि आपका काम नहीं हुआ। क्योंकि अंदर से आपको परमेश्वर पुश करता है कि तुमको जाना है या नहीं जाना है। ये बहुत छोटे छोटे से हिस्से मैं आपको बता रहा हूं, जो पवित्र आत्मा के साइन हैं, सिंबल्स हैं, जो आपको इस बात का एहसास दिलाएंगे कि महान पवित्र आत्मा जो है वो आपकी जिंदगी पे इंटरेस्टेड है, इन्वॉल्व है। पर आपको नहीं पता कि वो किस तरह से इन्वॉल्व है। अब आपको खुल्लम खुल्ला उससे बात करनी है। अब एक सबसे बड़ा हिस्सा, जो मैं थोड़ी सी बात कह के फिर मैं प्रेयर करूंगा, सबसे बड़ा हिस्सा जो आपने अप्लाई करना है अपनी लाइफ में, कम से कम आधा या 1 घंटा मैं कह रहा हूं। अगर मैं कहूंगा कम से कम 10 मिनट, तो 10 मिनट तो अपने आप को, दिल दिमाग को तैयार करने में, क्योंकि कितनी बातें हैं जो प्रभु के पास जाते जाते ही आपके दिमाग में उठेंगी, शोरगुल। कहीं दिमाग खींचेगा, कहीं दिमाग खींचेगा, फिर कुछ और याद आने लगेगा, फिर फलानी बातें, फिर ऐसा, फिर वैसा, ये सब कुछ घेराबंदी होने लगेगी। तो 10 15 20 मिनट तो आपको अपने ही शरीर की बॉडी से आत्मा में आने में लगेगा। तो कई लोग शरीर में ही प्रार्थना करते हैं और कहते हैं कि ये तो प्रार्थना थी और आमीन। नहीं, प्रार्थना तो आत्मा में होती है, शरीर में थोड़ी होती है। शरीर की प्रार्थना तो प्रार्थना ही नहीं मानी जाती है। शरीर में तो संघर्ष होता है प्रभु के लिए, और जब शरीर से हटकर आप आगे बढ़ते हैं तब आत्मा की चीज तैयार होती है। आपको सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करनी है पवित्र आत्मा में होने की, और जब तक आप जागृत रहेंगे पवित्र आत्मा में, तब आपका गुस्सा भी कंट्रोल पर आने लगेगा। आप अपने गुस्से को पीने लगेंगे। आप अपनी जुबान को गंदे तरीके से इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप अपनी जुबान से अब्यूज, गालियां यूज नहीं करेंगे। आप किसी की बुराई नहीं करेंगे। पवित्र आत्मा आपको यूं सिग्नल देगा, ओ रेड सिग्नल जलेगा,
गलत कर रहे हो, गलत डायरेक्शन पे जा रहे हो, शैतान अधिकार कर रहा है, जुबान बंद करो, जुबान बंद करो, माफी मांगो, अंदर से बेचैनी शुरू कर देगा। दूसरों की बुराई में, दूसरों के श्राप में, 420 में, तमाम चीजों में, धोखेबाजी में, गड़बड़ी में, तब आप फाइन ट्यून्ड होते हैं, तब आप फिल्टर होते हैं। जो अन्य भाषा, जितने लोगों को अन्य भाषा मिला, कितना लोग अन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं मुझे नहीं पता। मैं रोज अन्य भाषा में प्रार्थना करता हूं। अन्य भाषा में प्रार्थना करना गुप्त में परमेश्वर के साथ प्रार्थना करना है, और दूसरी तरह से अपने आप को फिल्टर भी करना है, गंदगी को अलग करना है। तो प्रिय भाइयों बहनों, मेरे कहने का मतलब यही है कि आप ऐसे ऐसे अपने संबंधों को, व्यक्तिगत संबंध, आपके आपके पास्टर के साथ अच्छे संबंध हो सकते हैं, अपने अगुवे के साथ बहुत अच्छे संबंध हो सकते हैं, आपके मेरे बहुत अच्छे रिश्ते हो सकते हैं, लेकिन आपके मेरे रिश्ते प्रभु की महिमा का कारण नहीं है। आपके रिश्ते प्रभु के साथ और मेरे रिश्ते प्रभु के साथ ही वो वाकई प्रभु की महिमा का कारण है। अपना टाइम वेस्ट मत करिए इस दुनिया में। जो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना मांग रहा हूं वो है अकेले में समय बिताना। चाहे आप दूध पिलाती हुई मां हो, चाहे आप घर पे सारी जिम्मेदारी को संभालने वाली महिलाएं हो, चाहे आप बाहर काम करने वाले शख्स हो, आपकी टाइम शेड्यूल बहुत ही अलग हो, लेकिन आपको हर हिस्से से ऊपर प्रभु को प्राथमिकता देनी है। अगर आप सब उतावली में कर रहे, जल्दबाजी में, अरे काम के लिए देर हो रही, अरे फलाना वहां देर हो रही, अभी तो वो काम करना, फिर ये करना, फिर ये करना, प्रार्थना में आप बैठे हैं पर आपका शोर चल रहा है, आप अपना समय संसार को दे रहे हैं। आप अपने मन को समझाने के लिए ये बात कह रहे हैं कि मैं प्रभु के साथ हूं, लेकिन हकीकत में आप संसार को समय दे रहे हैं। और ये एक ऐसा हिस्सा है जिसके ऊपर आपने शरीर के ऊपर जीत हासिल करके आत्मा के उस हिस्से में जाना है जहां पर आप किसी को ध्यान नहीं कर रहे हैं, कोई शोर, कोई आवाज नहीं। आप ऐसे हैं जैसे प्रभु आपके सामने है, पवित्र आत्मा आपके भीतर और बाहर है, और आप उस आत्मा की बारिश में भीग रहे हैं। प्रभु का अभिषेक आपके ऊपर हो रहा है, आप इस दुनियादारी से ऊपर उठ चुके हैं, और आप एक बात कहते हैं कि प्रभु तेरी ही मर्जी मेरे जीवन पे पूरी हो। मेरे जीवन में कोई चीज मायने नहीं रखती है, किसी का स्थान नहीं है मेरे प्रभु, तू मेरी प्रथम प्राथमिकता है, तुझे ही महिमा मिले। अंत के समय में शैतान आपको धन के धोखे में फंसाएगा, यानी कि धन कमाने के पीछे ऐसा पागल बनाएगा कि आप परमेश्वर की महिमा को सिर्फ एक गुनगुने तौर पर ही अपनी जिंदगी में जगह देंगे, बाकी और कुछ नहीं। क्योंकि वो आपके अंदर डर डालेगा, लालच डालेगा, लोभ डालेगा, दुनिया भी डर डालेगा, रोटी कैसे मिलेगी, फलाना कैसे मिलेगा, बिजली का बिल कैसे जाएगा, पानी का बिल कैसे जाएगा, राशन कैसे आएगा, कपड़े लत्तों का क्या होगा, वो आपके अंदर डर डालेगा इन चीजों का। लेकिन आप उस वक्त अंधे हो जाएंगे, प्रभु के वादों को भूलकर शैतान के डर पर यकीन करने लगेंगे और भागने लगेंगे अपनी रोटी को के लिए। मैं ये नहीं कहता हूं कि हमने काम नहीं करना, बिल्कुल काम करना है, क्योंकि शरीर इसीलिए दिया है कि हम काम करें, लेकिन परमेश्वर की प्राथमिकता को नीचे करके आप अपने काम से प्रभु की महिमा नहीं करेंगे, यानी कि आप अपनी आत्मिकता को गवाएंगे। आपको कितना ही भारी नुकसान क्यों नहीं उठाना पड़ रहा है, आप प्रभु को प्राथमिकता दीजिए। संसार का सिद्धांत अलग है, संसार के सिद्धांतों पे चलोगे तो आप संसार के हो जाओगे, इसलिए आत्मिक सिद्धांतों पे चलिए, क्योंकि प्रभु थोड़ी सी रोटी, थोड़ी सी मछली से हजारों को खिलाने की सामर्थ्य रखता है। इसलिए जो थोड़ा आपके पास है वो हजारों से कई गुना बढ़कर आपकी जिंदगी के लिए आशीष का कारण बनेगा। इसलिए संसार की कंपटीशन वाली दौड़ पर मत दौड़िए, क्योंकि आप में उनमें कोई फर्क नहीं रहेगा। आपके पास जो है धन्यवाद देते हुए प्रभु के साथ उसको बांटिए, हिस्सेदार बनिए प्रभु के साथ और धन्यवाद दीजिए, और देखिए वो कैसे मल्टीप्लाई होता है, कैसे आशीष आती हैं। आपका धन किसी रोग और बीमारी और गड़बड़ी में नहीं, बल्कि प्रभु की महिमा में खर्च होने लगेगा। आपको संतुष्टि मिलने लगेगी और प्रभु आपसे खुश होगा और प्रभु आपसे आनंदित होगा। ये बहुत सारी चीजें हैं जो आपने करनी है, सुनने में अच्छी लगती हैं, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप नहीं करेंगे आप रेस में पीछे हो जाएंगे। जो भी आपकी उम्र और एज है, अब देखिए उम्र तो बढ़ती चली जाएगी, कब शुरू करेंगे आप? करते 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 आप इस उम्र में आ चुके हैं, और अभी तक पीछे मुड़कर देखेंगे आपका आत्मिक जीवन सिर्फ एक रफ और बिल्कुल उलझा हुआ है। तो कब फेयर वर्क करना शुरू करेंगे? पति हो, पत्नी हो, मां हो, बेटा हो, दूध पिलाती हुई मां हो, गोद में लिया हुआ बच्चा हो, कुछ पल के लिए अलग होइए। पत्नी से पति अलग हो, मां से बेटी अलग हो, बेटे से बाप अलग हो, दूध पिलाती हुई मां
अपने दूध से अपने बच्चे को अलग करे और अपने प्रभु के पैरों के पास जाके गुप्त में समय बिताए, पवित्र आत्मा से रिक्वेस्ट करे और अपने संबंधों को आत्मिकता के उस अलौकिक स्तर पे ले जाए, जहां पर वो आत्मा की आग की बारिश से भीगे और तन बदन पर एक नई सृष्टि की ओर को बढ़ चले, ताकि वहां से करैक्टर तब्दील हो, नए न्यू क्रिएशन, न्यू करैक्टर। और तब आप पवित्र आत्मा की धीरे धीरे सुनने लगेंगे। लिखने वाली बात फिर मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं बता चुका हूं। तो प्रभु आप सबको आशीष दे, अपने अनुग्रह से भर के रखे। मैंने सिर्फ कोशिश की कि मैं आप लोगों को समझा सकूं, बताने की कोशिश करूं कि किस तरह से आपने बिना पवित्र आत्मा के आप प्रभु तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि पवित्र आत्मा एक मोहर है। आपकी ड्यूटी है, ये मेरी ड्यूटी मेरे लिए है। हाँ, आपके लिए भी मेरी ड्यूटी है, जो मैं निभाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या क्या कैसे किस तरह से। मैं ये चाहता हूं कि आप पूरी तरह से ग्रहण करिए और ग्रहण करते हुए कहिए, आमीन, मैं इस बात की हिस्सेदार होती हूं और होता हूं।